खांसी और जुकाम को तुरंत कैसे ठीक करें? यदि आप खांसी और जुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो इसके लिए आपको गर्म पदार्थों का उपयोग ज़्यादातर मतलब करना चाहिए। जैसे जो होता है आपका बलगम का बहाव होता है, उसको भी जैसे गर्म पानी का उपयोग करेंगे तो उसको भी बहुत अच्छा करता है, और नाक बंद होने की समस्या से भी आपको आराम देता है यदि आप गर्म पानी का उपयोग करते हैं। और आप यदि खांसी से ज़्यादा परेशान हैं तो आप शहद का भी उपयोग कर सकते हैं खांसी में।